वेलकम टू सरस्वती क्लासेस। आज हम बात करते हैं एक वर्ल्ड के टॉपिक पर। तो क्वेश्चन इस प्रकार आता है कि एक तरफ अपने को महाद्वीप दिए होते हैं और दूसरी तरफ उन महाद्वीप की सबसे बड़ी चोटियां दी होती हैं। जैसे आपको ये क्वेश्चन दिया हुआ है, जैसे एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, ये हमारे 7 महाद्वीप हैं और बढ़ते क्रम के अनुसार है कि सबसे बड़ा एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका और इनकी सबसे बड़ी चोटियां, इनको अपने मिलान करना होता है कि कौन सी चोटी कौन से महाद्वीप की है। तो अपने सबसे पहले देखते हैं महाद्वीप कौन कौन से हैं। महाद्वीप, इस क्वेश्चन को बाद में करेंगे, पहले अपने एक नक्शे पर देखते हैं। ये हमारा वर्ल्ड का मैप है स्टूडेंट, सबके पास प्रोवाइड होता है ये वर्ल्ड का मैप, नहीं तो मार्केट से आप ले सकते हो एटलस। ठीक है, ये हमारा एशिया महाद्वीप है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया। 2-3 मिनट की वीडियो स्टूडेंट, इसमें आपका 1 नंबर बच जाएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है। एशिया, उसके बाद हमारा आता है अफ्रीका। क्या आता है? अफ्रीका। ये हमारा अफ्रीका महाद्वीप है, ये हमारा एशिया महाद्वीप है पहले नंबर पर, अफ्रीका दूसरे नंबर पर। तीसरे नंबर पर आता है हमारा उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका। ठीक है स्टूडेंट, चौथे नंबर पर आता है हमारा दक्षिण अमेरिका। क्या आता है? दक्षिण अमेरिका। 5वें नंबर पर आता है हमारा अंटार्कटिका। क्या आता है? अंटार्कटिका, जो यहां स्थित है। क्या आता है? अंटार्कटिका, जिसे जन शून्य महाद्वीप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जन शून्य महाद्वीप। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहां पर कोई भी मानव निवास नहीं करता। यहां पर बर्फ पाई जाती है और बर्फ सफेद कलर की होती है, इस कारण से श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। कौन से? श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो महाद्वीप है ये वैज्ञानिकों को समर्पित है। किनको समर्पित है? वैज्ञानिकों को समर्पित है, क्योंकि यहाँ सबसे ज़्यादा रिसर्च काम की जाती है, रिसर्च सेंटर खोले गए हैं यहाँ पे। अंटार्कटिका महाद्वीप है जिसे जन शून्य महाद्वीप कहते हैं, कोई भी यहाँ जनसंख्या नहीं है, इस कारण जन शून्य महाद्वीप कहते हैं। और सबसे ज़्यादा बर्फ पाई जाती है, ये बर्फ से ढका हुआ महाद्वीप है, इस कारण श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। और इसे गतिशील महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है, गतिशील महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। ये हमारा था पहला एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। 5वां कौन सा है? श्वेत महाद्वीप, अंटार्कटिका महाद्वीप, जनशून्य महाद्वीप, ये वैज्ञानिकों को समर्पित है, गतिशील महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। 6ठे नंबर पर आता है हमारा यूरोप। कौन सा? यूरोप। अब यहाँ एक यूराल पर्वत पाया जाता है। कौन सा? यूराल पर्वत पाया जाता है। यूराल पर्वत है जो एशिया और यूरोप को प्राकृतिक ढंग से, मतलब गॉड गिफ्टेड से, ये इनको अलग करता है। कौन सा? यूराल पर्वत, या कोकस पर्वत भी एक श्रृंखला है यहाँ, कोकस पर्वत श्रृंखला, जो इन दोनों को अलग करती है। कौन सी? एक तो यूराल पर्वत है और एक कोकस पर्वत श्रृंखला है, जो इन दोनों को अलग करती है। किसको? यूरोप और एशिया को। यूरोप और एशिया को। पहले इनको संयुक्त रूप से यूरेशिया बोला जाता था। क्या बोला था? यूरेशिया। यूरेशिया, इन दोनों को संयुक्त रूप से यूरेशिया बोला जाता है। लेकिन यूराल पर्वत, एक यूराल पर्वत यहाँ पाया जाता है, यह कोकस पर्वत श्रृंखला है जो यूरोप और एशिया को अलग करती है। ये हमारा 6ठा महाद्वीप हो चुका है। 7वां हमारा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। कौन सा? ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। ये हमारे महाद्वीप हो चुके हैं, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, अंटार्कटिका। ये कौन सा? यूरोप। ये कौन सा? ऑस्ट्रेलिया। अब इनकी सबसे ऊंची चोटियां ज्ञात करते हैं। जैसे एशिया में कौन सी पर्वत श्रृंखला पाई जाती है? अरावली और हिमालय पर्वत श्रृंखला पाई जाती है। कौन सी? अरावली और हिमालय पर्वत श्रृंखला पाई जाती है, जिसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अरावली श्रृंखला पाई जाती है, जिसकी सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। कौन सी है? माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है 8,850 मीटर। कौन सी है? एशिया में अरावली पर्वतमाला पाई जाती है, पर्वत श्रृंखला पाई जाती है, जिसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एवरेस्ट। कौन सी है स्टूडेंट? माउंट एवरेस्ट। अब दक्षिण अमेरिका की यहां एंडीज पर्वतमाला पाई जाती है। कौन सी? एंडीज पर्वतमाला। जैसे यहां अरावली पर्वतमाला पाई जाती है, यहां एंडीज पर्वतमाला पाई जाती है। कौन सी? एंडीज पर्वतमाला पाई जाती है, जिसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एकांकागुआ। कौन सी? माउंट एकांकागुआ। ये हमारी दूसरी है। पहली कौन सी थी? अरावली पर्वतमाला पाई जाती है एशिया में, ये हमारा एशिया है। एशिया में भारत आता है, चीन आता है, मालदीव आता है, रूस आता है, इतने सारे देश आते हैं, श्रीलंका आता है, तो उनमें अरावली पर्वतमाला पाई जाती है। और उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एवरेस्ट, जो नेपाल में स्थित है। और यहाँ कौन सी है? यहाँ एंडीज पर्वतमाला पाई जाती है। कौन सी?
एंडीज पर्वतमाला जिसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट एकांकागुआ। यहाँ एक रॉकीज पर्वतमाला पाई जाती है, कौन सी, रॉकीज, रॉकीज पर्वतमाला पाई जाती है, रॉकीज पर्वतमाला स्टूडेंट। और इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, इसकी सबसे ऊंची चोटी है माउंट मैकिनले, कौन सी है, माउंट मैकिनले। ये हमारा हो चुका है, पहली अरावली माउंट एवरेस्ट, दूसरी एंडीज पर्वतमाला की चोटी कौन सी है, माउंट एकांकागुआ, तीसरी कौन सी है, रॉकीज पर्वतमाला, कौन सी, रॉकीज पर्वतमाला या रॉकीज सीरीज बोली जाती है जिसकी माउंट मैकिनले, माउंट मैकिनले। इसकी ऊंचाई स्टूडेंट है 6960 मीटर, कितनी, 6960 मीटर। इसकी है 6194 मीटर, कितनी, 6194 मीटर। ये हमारे 3 महाद्वीप हो चुके हैं, उनकी सबसे ऊंची चोटियां बात कर चुके हैं। अब हमारी बात होती है यहां एटलस, कौन सी, एटलस, या इसका दूसरा नाम है आतलस, क्या नाम है, आतलस। एटलस या आतलस पर्वतमाला पाई जाती है जिसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, अफ्रीका में, माउंट किलिमंजारो, कौन सी है, माउंट किलिमंजारो। ये हमारी चौथी हो चुकी है जिसकी सबसे ऊंची चोटी है, कितनी है, माउंट किलिमंजारो, 5895 मीटर इसकी चोटी है, कितनी, 95। हमारे 4 महाद्वीप हो चुके हैं, उनकी 4 चोटियां हो चुकी हैं। अब 5वें महाद्वीप की बात करते हैं, कौन सा, अंटार्कटिका, कौन सा, अंटार्कटिका, ये श्वेत महाद्वीप। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, विनसिप मासिफ, विनसिप मासिफ। ये जो महाद्वीप है विनसिप मासिफ, इसकी चोटी है जो सबसे ऊंची चोटी है, कौन से, अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, विनसिप मासिफ। और हमारा ऑस्ट्रेलिया है, इसकी सबसे ऊंची चोटी है कोयुस्कू, कौन सी, कोस्क्यू, कोस्क्यू इसकी सबसे ऊंची चोटी है, कोस्क्यू, कौन सी, कोस्क्यू इसकी सबसे ऊंची चोटी है। अब आता रह गया यूराल या यूरोप। यहाँ आल्प्स पर्वतमाला या कौन सी, यूराल पर्वतमाला है जिसकी सबसे ऊंची चोटी है, कौन सी, माउंट एल्ब्रूज, कौन सी, माउंट एल्ब्रूज, कौन सी, माउंट एल्ब्रूज, जिसकी ऊंचाई है 5645 मीटर, कितनी, 5645 मीटर। अब बात करते हैं एशिया। एशिया में आता है अरावली पर्वतमाला जिसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट। फिर आता है अफ्रीका, अफ्रीका एटलस पर्वत या आतलस पर्वतमाला पाई जाती है जिसकी माउंट किलिमंजारो। फिर आती है एंडीज पर्वतमाला जो दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है, दक्षिण अमेरिका में सॉरी, इसकी माउंट एकांकागुआ। फिर आती है रॉकीज पर्वतमाला जिसकी माउंट मैकिनले। फिर आती है यूरोप में या तो आल्प्स पर्वतमाला का नाम सुना होगा या अपने यूराल पर्वतमाला, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट एल्ब्रूज, कितनी, 5645 मीटर। उसके बाद ये 5वां महाद्वीप है अंटार्कटिका महाद्वीप जिसकी चोटी कौन सी है, विनसिप मासिफ। उसके बाद ये ऑस्ट्रेलिया जिसकी कोयुस्कू सबसे ऊंची चोटी है। ये हमारे 7 महाद्वीप थे, उनकी चोटियां थी बड़ी। अब आता है क्वेश्चन करते हैं अपने। क्वेश्चन क्या था, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। अब बात करते हैं, इनको मिलाते हैं, इनको देखते हैं कि कौन कौन से महाद्वीप की कौन कौन सी चोटी है। तो सबसे पहले कौन सी है, एशिया। अब एशिया में पता है अपने को कौन सी आती है, माउंट एवरेस्ट 8850, तो माउंट एवरेस्ट पे टिक करते हैं अपने, ये रही, ठीक है। उसके बाद अफ्रीका, अफ्रीका में कौन सी पाई जाती है, एटलस पर्वतमाला पाई जाती है और उसकी सबसे छोटी ऊंची कौन सी है, माउंट किलिमंजारो, कौन सी है, माउंट किलिमंजारो, 5000 मतलब 5855 मीटर इसकी ऊंचाई है। उसके बाद ये उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका ऊपर है गया, कौन सी, रॉकीज पर्वतमाला पाई जाती है, रॉकीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, माउंट मैकिनले, कौन सी है, माउंट मैकिनले, तो यहाँ माउंट मैकिनले आएगा। उसके बाद दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका में कौन सी पाई जाती है, एंडीज पर्वतमाला, तो वहां कौन सी चोटी पाई है, माउंट एकांकागुआ जो ऊपर ही रही। उसके बाद अंटार्कटिका महाद्वीप, जल शून्य महाद्वीप, श्वेत महाद्वीप, गतिशील महाद्वीप, इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, विनसिप मासिफ। उसके बाद यूरोप, यूरोप में कौन सी पाई है, आल्प्स पर्वतमाला या यूराल पर्वतमाला जिसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रूज, और ऑस्ट्रेलिया के कौन सी है, कोयुस्कू। ये थे हमारे महाद्वीप और उनकी सबसे ऊंची चोटियां। इनमें से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर कीजिए।